अरे विशाल पकड़ो, ये भागकर जा रहा है। अरे रुक जा, मैं तेरे भलाई के लिए कह रही हूँ, रुक जा। चलो ठीक है, तुझसे तो मैं बाद में निपट लूंगी। अरे राहुल, पिक को दौड़ने के लिए रनिंग मशीन बना। अरे हाँ मीना, बस थोड़ा सा ही काम बचा है। ये लो, ये बनकर रेडी हो चुका है। चलो अब मैं इसको ऑन करता हूँ। अरे विशाल, पहले मैं दौड़ूंगी। अरे नहीं मीना, पहले मुझे टेस्ट करने दो। अरे वहाँ मीना, ये कितना अच्छे से घूम रहा है। अरे राहुल, अभी क्या घूम रहा है? ये लो, मैंने हाई कर दिया। अरे मीना, तुमने ये क्या कर दिया? अभी मैं गिर जाऊंगा। अरे बचाओ। वाह विशाल, आज तो मजा आ गया। चलो पिक को लाओ। अरे हाँ मीना, चलो जल्दी से मशीन को ऑन करो। ये लो। अरे ये तो दौड़ ही नहीं रहा, रुको अभी इसको बताती हूँ। अबे मोटे, ये देख तुम्हारे दादा कितने हैंडसम थे, और ये देखो तुम्हारे पापा। लेकिन तू चुट्टा अपने पापा की बात ही नहीं सुनता। जो भी अपने पापा की बात मानते हैं वही वीडियो को लाइक सब्सक्राइब